न्यूज चैनल 24/7 में आपका स्वागत है। देखते रहिए आपकी हर खबर हमारे साथ। केमिकल शैम्पू से बाल धोगी तो ऐसा ही होगा। अपनाओ भारत का पहला हर्बल देनाजी सतरीठा शैम्पू जो बालों को लंबे, काले और घने बनाए। देनाजी सतरीठा शैम्पू। श्री बालाजी महोत्सव कलश यात्रा 18 अप्रैल 2019 प्रातः 9 बजे राजा राम धर्मशाला से प्रारंभ होकर प्रभात मार्केट होते हुए कटघर श्री बालाजी दरबार पर संपन्न। अखंड पाठ प्रारंभ 18 अप्रैल गुरुवार 2019 दोपहर 12 बजे। अखंड पाठ समापन एवं आरती शुक्रवार 19 अप्रैल 2019 दोपहर 3 बजे। भव्य शोभा यात्रा शनिवार 20 अप्रैल 2019 साय 5 बजे गवर्नमेंट कॉलेज से प्रारंभ होकर मुख्य मार्ग होते हुए गांधी पार्क हरपाल नगर पर संपन्न। संकट मोचन यज्ञ एवं भंडारा रविवार 21 अप्रैल 2019 साय 4 बजे। स्थान गांधी पार्क हरपाल नगर मुरादाबाद। आयोजक श्री बालाजी सेवा समिति कटघर बीच होली का मैदान मुरादाबाद। सभी भक्तों से विनम्र निवेदन है कि बालाजी के महाराज के कार्यक्रम में पधार कर धर्म लाभ अर्जित करें। हरताला कॉलोनी स्थित श्री शिव दुर्गा मंदिर में चैत्र नवरात्र की नवमी को आचार्य पंडित उनियाल द्वारा मां भगवती की स्तुति कर उपस्थित सभी भक्तों से मंदिर प्रांगण में स्थापित हवन कुंड में वैदिक मंत्रोच्चारण करते हुए संयुक्त रूप से आहुतियां प्रवाहित कराकर विश्व में अमन शांति के लिए प्रार्थना की गई। भूतम
भवते एतावानुसमयमादो जागसपुरुगापादो सरसभूतानत्रपादस्यामृतं दिवे प्रभातो दुर्गपुरुगापादो सयामभुनाथो विभुग्रमाशासनान समये दतो विराट जागराजति प्रकाश जातो तत्सुतकुशाल भूमि मतो पुरा तस्मात् ज्ञातरोदर जहतं प्रदामा पशु सामग्रह ज्ञानारण्य ग्राम्य सजे तस्मात् ज्ञातरोदरिता सामान्य चंदाव जगरे तस्मात् जाता तस्मात् जय जो बेअदह गावो जगरे तस्मात् मा जाता जावया हम जगन रहते हो कलमुरगम जात मेरे साधन दे भजन साध्यादि के सजे यदि गुरुगम्य जो शोधना मुपसम मलेरमा ओम शिवनाथने नो भगवान अर्पण ओम प्राणाय स्वाहा ओम व्यासाय शांतदेवः अद्या संप्रदान उदरे सस्य विश्वकर्मा समोदराय दशरथाय नमोदे विदुरेते नामयावन्ताजते नामयावन्ताजते सत्यवन्तर्जामा मौलाभ्याते तस्य योनिं परिवस्सन् धीरसुरुणाय ओम हरे ओम श्री सुक्तम ओम हरिणं सुरं संकल्पे जातवे धर्माय चंद्रम